दोस्तों आज ये MI का है 6A मॉडल। इसका चार्जिंग जैक ख़राब हो चुका है। चलो आज देखते हैं इसका चार्जिंग जैक कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले हम इसका पीछे पैनल खोल लेते हैं। पैनल खोल लेने के बाद इसको देखते हैं, इसके स्क्रू जो लगे हैं उनको भी अच्छी तरीके से खोल लेते हैं। स्क्रू खोल लेने के बाद इसका जो पैनल होता है, आज ऐसी ट्रिक बताएंगे इसकी हम आपको कि बिना आयरन की मदद से कैसे हम लगाते हैं इसको चार्जिंग जैक। तो इस पैनल हमारे खुल चुका है। इसके बोर्ड को अब हटाएंगे हम। इसके बोर्ड को हटाने की चार्जिंग पिन ही इसकी ख़राब है और सही है इसका। तो इसका पीछे चार्जिंग पिन वाला जो पट्टा होता है वो ऊपर जिससे कसा रहता है उसी को अब निकालेंगे हम बड़ी आसानी तरीके से चिमटी की मदद से। लॉक रहते हैं तो इसलिए थोड़ा आराम से निकालने का, लॉक टूटने का डर रहता है। इस तरह देखिए हमारा निकल चुका है। इसको निकालेंगे बोर्ड इसका। ये MI 6A मॉडल है। ये हम बोर्ड निकाल लिया इसका। अब इसको पीसीबी बोर्ड निकाल लिया हमने। अब इसको हीट करके निकालेंगे हीलियम की सहायता से। इसको हीट गन की सहायता से हम इसकी चार्जिंग पिन निकालेंगे और इस तरह से हमारी ये चार्जिंग पिन निकल चुकी है। अभी इसी तरह इसमें उसी तरह बैठा देंगे। इस